ये बताइए कि विकास करने के लिए क्या मोदी आते हैं कि आप ही जैसे प्रधान लोग भी खड़े हैं? जी। अब ये देखिए स्कूल का सामने देखिए भाई गेट टूटा हुआ है और इसका कौन जिम्मेदार है लगाने के लिए? विकास करेगा उसके साथ विकास से सपा से बढ़िया लगभग कोई नहीं कर सकता। की सरकार बिल्कुल युवाओं की विरोधी सरकार है, किसान विरोधी सरकार है, सब फ्लापी योजनाएं हैं। ये झूठे को बंद कर दिया जा रहा है, रैलियां चालू की जा रही है। बच्चों को जड़ से माने मानसिक रूप से बच्चों को रोगी बनाया जा रहा है कि बच्चे पढ़ेंगे नहीं तो अपना हक। रिपोर्टिंग आप देख रहे हैं हम आप तक न्यूज़, और आज मैं कुछ चुनावी मिशन 2022 के सर्वे के लिए मैं निकला हूं, तो बगल में मैंने देखा कि कुछ ग्रामवासी क्षेत्र के लोग जनता दिखाई दी, तो इनसे हम बातचीत करेंगे। और खरिका के ये क्षेत्र है जो कि रेवती थाना के अंतर्गत में आता है, बैरिया विधानसभा में आता है। अरे रेवती थाना के अंतर्गत में है ना? हाँ, रेवती थाना के अंतर्गत में आता है। और ये जो क्षेत्र है विधानसभा 363 विधानसभा में आता है। और कुछ हमारे इनके बीच में प्रधान जी भी हैं इस गांव के, तो इनसे हम परिचय लेंगे। सर आपका नाम क्या पड़ेगा? मेरा नाम रामपुकार यादव। अच्छा, आप कब इस साल प्रधान हैं कि पूर्व प्रधान हैं? नहीं, प्रेजेंट टाइम हम सिटिंग प्रधान है जी। अच्छा, ये बताइए कि मिशन 2022 में किस पार्टी के आप समर्थन हैं? देखिए, जो विकास करेगा उसके साथ विकास से सपा से बढ़िया लगभग कोई नहीं कर सकता है। जितना विकास सपा की है, ये सरकार बस लॉलीपॉप दी है जी। बस ये दो टाइप का पॉलिसी होता है, एक लॉन्ग टाइप, एक होता है शॉर्ट टाइम। ये शॉर्ट टाइम जैसे कि अभी 3 मंथ के लिए जो चल रहा है फ्री वाला राशन, शॉर्ट टाइम लोग लेंगे बेनिफिट और तुरंत गुमराह करने वाला काम सरकार कर रही है, विकास नहीं कर रही है। ये बताइए कि विकास करने के लिए क्या मोदी आते हैं कि आप ही जैसे प्रधान लोग भी खड़े हैं? अब ये देखिए स्कूल का सामने देखिए भाई गेट टूटा हुआ है और इसका कौन जिम्मेदार है लगाने के लिए? सरकार हमारे फंडिंग में पैसा रहेगा तभी ना हम जाकर विकास कर पाएंगे। ये भी अगर क्या हमारे पास पैसा ही नहीं रहे तो हम विकास किस तरह से करें? ये भी मजबूर हैं, ये भी गांव में प्रधान लोग भी मजबूर हैं कि सरकार पैसा फंड नहीं दे रही है, तो ये लोग विकास नहीं कर रहे हैं। इसी कारण से हमारे भारत में भ्रष्टाचार ज़्यादा पैदा हो रहा है। तो हमारे साथ और हैं। सर आपका क्या नाम पड़ेगा? मेरा नाम राजमंगल यादव है। अच्छा, आप किस क्षेत्र से हैं? पेशे से हम टीचर हैं। अच्छा, देखिए इस समय ये जो सरकार चल रही है, चाहे केंद्र की सरकार हो या यूपी गवर्नमेंट हो, ये भाजपा की सरकार बिल्कुल युवाओं की विरोधी सरकार है। युवाओं का रोजगार देने में ये असमर्थ है, युवाओं को रोजगार नहीं दे पा रही है। किसान विरोधी सरकार है, किसानों के लिए किसी भी प्रकार की कोई योजनाएं इनकी नहीं है, सब फ्लापी योजनाएं हैं। ये झूठे गुमराह कर रही है। देखिए ये स्कूल को बंद कर दिया जा रहा है, रैलियां चालू की जा रही है। बच्चों को जड़ से माने मानसिक रूप से बच्चों को रोगी बनाया जा रहा है कि बच्चे पढ़ेंगे नहीं तो अपना हक नहीं मांगेंगे। भाई क्या कह रहे हैं? अपना हक नहीं मांगेंगे बच्चों को पढ़ाई से रोकी जा रही है। देखिए ऑनलाइन शिक्षा की व्यवस्था की गई है। ये बताइए कि गरीब गुरबे के लोग, कमज़ोर घर के घराने के लड़के बच्चे, किसके पास व्यवस्था है ऑनलाइन की पढ़ाई करने की? अक्षम है। ये कमज़ोर घर के लड़के पढ़ाई नहीं कर पाएंगे, इसलिए ऑनलाइन की व्यवस्था की गई है। कमज़ोरों के, वंचितों को, गरीबे मजलूमों के बच्चों को शिक्षा से वंचित करने की एक बड़ी साजिश रची जा रही है इस सरकार के माध्यम से। नौजवानों को प्रताड़ित किया जा रहा है, किसी प्रकार की कोई नौकरी नहीं दी जा रही है। रोज